Hello friends, welcome to Gyan for Media and I'm Kritika. Friends, today we'll be talking about national cinema movements. See, it's written here, movements, it's wrong. It should be movement, so please excuse me for that. And we'll talk about the Soviet montage cinema. Like I've told you before, this video series is based on the new syllabus and so from there I have picked on the titles. सो एक एक टाइटल को लेके हम लोग चलेंगे ताकि आप लोगों को बहुत ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े एंड आई डू ऑल द एफर्ट ऑन योर बिहाफ यू जस्ट हैव टू गो थ्रू माई वीडियोज एंड लर्न वॉट इज रिटन हियर दैट विल हेल्प यू प्रिपेयर फॉर द अपकमिंग यूजीसी नेट एग्जामिनेशन सो वील टॉक अबाउट द सोवियत मोंटाज सिनेमा टूडे एंड इट विल बी हेल्पफुल फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ मास कम्युनिकेशन पेपर टू So, see friends, montage jo hota hai basically is an art. It is a way to represent an art. And Soviet cinema ki agar hum baat kare, to let me give you a brief introduction. It refers to the films made in the Soviet Union between 1920 to 1991. And these films basically reflected the ideology and politics of the society of that time. And it is also important to note here that the early 1920s it marked a period of unrest, civil unrest. So us samay kya tha ki there was a great divide that separated wealthy and land owing Russians from the peasants and workers. So us samay ki jo politics thi aur us samay ki jo ideology thi wo in movies mein dikhai gayi. And for centuries, we know, अगर हम लोग history उठा के देखें तो we know that for centuries, Russia had been governed by the single figure of Tsar, who had absolute powers. There was a kind of dictatorship there. The Russian serfs were not granted freedom from slavery until 1861. ये थोड़ा सा history में आपको बता रही हूँ. तो उस समय क्या चीज़ें वहाँ चल रही थी वो लोगों को बताना दिखाना बहुत ज़रूरी था. So there was this director Sergei Einstein who made a film Battleship Potemkin in 1925. Now again please excuse me for my pronunciation since cinema is not my genre. I have made these notes especially for the students, those who are following my channel. I've made these notes for them ताकि उनकी अच्छे से preparation हो पाए and Yes, one more thing I want to tell you is that I have referred to a book. मैंने एक book को refer किया जिसका नाम मैं आपको video के end में बताऊंगी. So you can also go through that book if you want to for further reference. थोड़ा सा ये Russian directors के नाम को कैसे pronounce करना है that I'm not very clear of. But these videos and my notes will definitely help you do good in your NET examination. So we were talking about this director Sergei Eisenstein जिसने कि 1925 में फिल्म बनाई थी बैटलशिप पोतेमकिन तो ये फिल्म जो थी इट वाज बेस्ड ऑन द म्यूटनी बाय रशियन सेलर्स एट ओडिशा 1905 की जो म्यूटनी थी उस पर ये बेस्ड थी ऑन द रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी सो दिस इज़ वन थिंग वेरी इंपॉर्टेंट मैंने इसको हाईलाइट भी कर दिया है यू कैन मैंशन दिस इन योर ओन नोट्स और यहाँ पे कुछ सोवियत फिल्म मेकर्स के नाम हैं उनके एरा के साथ में ईयर्स के साथ में सो यू मस्ट लर्न दीज नेम्स क्योंकि इस तरीके फैक्चुअल क्वेश्चंस आपसे क्रोनोलॉजिकल में या मैचिंग में अरेंज करने को या मैच करने को आते हैं सो यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दीज नेम्स और ये क्वेश्चंस अगर आपको पता है तो इट इज़ वेरी इजी टू क्रैक अगर आपको नहीं पता है तो यू विल जस्ट मिस ऑन इसमें कोई तुक्का तो ठीक से चलेगा नहीं So you just miss on those marks. So you must know these names. Then यहाँ पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं pre-revolutionary Russian cinema की जो कि 1907 से 17 तक का period था. Initially ऐसा कहा जाता था कि Russian cinema जो है वो Soviet cinema से थोड़ा सा different है. However, it was in terms of A clear break in terms of style between the two cinema was found after the revolution. Revolution के बाद हमें पता चला कि बिल्कुल थोड़ा different है. Then there was this director Avni Bauer who produced a lot of films
ड्यूरिंग द दिस पीरियड, एंड उसकी फिल्म के नाम मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं, जैसे कि बहुत फेमस ये फिल्म थी आफ्टर डेथ, विच वॉज प्रोड्यूस्ड इन 1915, देन देर वॉज दिस अ लाइफ फॉर अ लाइफ इन 1916, एंड देन द किंग ऑफ पैरिस इन 1917। जो एक बात मैं आप लोग को यहाँ और बताना चाहूँगी, इट्स नॉट रिटन हियर बट आई वॉन्ट टू टेल यू दैट द मेजॉरिटी ऑफ फिल्म दैट आर अवेलेबल फॉर व्यूइंग टूडे आर बिटवीन 35 to 70 मिनट लॉन्ग, एंड दे यू नो दे प्रीडोमिनेंटली डील विद द लाइफ्स ऑफ अपर क्लास। तो ये जो मूवीज़ थी उस एरा की, हम समझते हैं कि 35 से 70 मिनट तक की लंबी मूवीज़ हुआ करती थी, और ज़्यादातर वो अपर क्लास को दिखाते थे। क्वाइट फ्रीक्वेंटली दे यूज़ टू सेंटर द रिलेशनशिप शिप्स विद सर्वेंट्स एंड वर्किंग क्लास, और ज़्यादा करके उनका सब्जेक्ट मैटर जो होता था या प्लॉट या प्री होता था दैट वर मेलोड्रामेटिक, जैसे कि अनफेथफुल हस्बैंड्स एंड वाइफ का कोई रिलेशन है, या साइकोलॉजिकल स्टेट ऑफ माइंड उस समय लोगों का क्या है, या फिर डेथ प्रीडोमिनेटेड दीज फिल्म्स। सो देन देर वॉज दिस अदर डायरेक्टर फिल्म मेकर यकोव प्रोता प्रोताजनोव, आई एम टेलिंग यू, प्लीज एक्सक्यूज मी फॉर माई प्रोनंसिएशन, आई एम नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस, दीज आर रशियन नेम्स एंड आई एम नॉट वेरी यूज टू ऑफ देम। सो दिस फिल्म मेकर ही मेड फिल्म बिटवीन 1911 to 1943, एंड हिज की फिल्म फ्रॉम द प्री रिवॉल्यूशनरी एरा दे दीज इंक्लूड्स द क्वीन ऑफ स्पेड्स विच वॉज प्रोड्यूस्ड इन 1916, देन देर वॉज स्टैन ट्रम्फेंट इन 1917, एंड हिज बेस्ट नोन फिल्म इज एलिता इन 1927, विच टॉक्स अबाउट द फैंटसी कंसर्निंग अ रिवोल्यूशन ऑन मार्स। सो दिस इज द बेस्ट नोन फिल्म, देन इसमें भी आपको मैच करने को आ सकता है, मे बी द फिल्म एंड द ईयर इज गिवन और द फिल्म एंड द डायरेक्टर इज गिवन। सो ये फेमस डायरेक्टर्स के मैंने यहाँ पे फिल्म मेकर्स के नाम इंक्लूड किए हुए हैं, जो कि आपको ज़्यादा करके बुक्स में मिल जाएंगे, ये डायरेक्टर्स दीज आर वेरी फेमस डायरेक्टर्स, सो इनसे क्वेश्चन आने की पूरी पूरी उम्मीद है। देन दिस आई हैव मेंशन अबाउट सोवियत सिनेमा आइडियोलॉजी एंड इट्स इकोनॉमिक्स। सी दीज फिल्म्स वर थॉट टू बी एन एजेंट ऑफ चेंज, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि वहाँ की क्या पॉलिटिक्स है, वहाँ की क्या आइडियोलॉजीज हैं, क्या इश्यूज चल रहे हैं उस समय सोसाइटी में, वो इन फिल्म मेकर्स ने यहाँ पे डिपेक्ट करने की कोशिश की है। सो इन फिल्म्स का मेन एजेंडा था कि दे कैन प्रूव टू बी एन एजेंट ऑफ चेंज। ओके, तो अगर हम थोड़ी सी हिस्ट्री की बात करें, सो अक्टूबर रिवॉल्यूशन जो था दैट वाज सीन एज अ प्रोलेटेरियन रिवॉल्यूशन इन रशिया, एंड इट वाज सेलिब्रेटेड बाय फिल्म्स ऑफ की सोवियत फिल्म मेकर्स ऑफ 1920s। तो उस समय 1920s के जो फिल्म मेकर्स थे उन्होंने उसको लेके मूवीज बनाई। द अक्टूबर रिवॉल्यूशन वॉज द फर्स्ट सक्सेसफुल रिवॉल्यूशन मेड इन द नेम ऑफ कार्ल मार्क्स, जो कि 1818 से 1883 तक था। दिस रिवॉल्यूशन हावेवर वॉज ओनली द बिगनिंग ऑफ अ प्रोसेस ऑफ रेडिकल सोशल चेंज विच वॉज कॉल्ड द एरा ऑफ द डिक्टेटरशिप ऑफ द प्रोलेटेरिएट, एंड आर्टिस्ट एंड फिल्म मेकर्स वर परसीव्ड एज हैविंग अ स्पेशल रोल एज प्रोपोनेंट्स ऑफ प्रोपोगंडा सिनेमा। सो दिस होल पैराज दैट यू कैन सी ऑन स्क्रीन दीज विल गिव यू एन आइडिया कि उस समय क्या वहाँ पे रशिया में कंडीशंस रही होंगी, क्यों फिल्म मेकर्स क्यों लोगों ने सोचा कि हम फिल्म्स बनाएं एंड दे टर्न आउट टू बी अ फिल्म मेकर। सो दिस इज अ लिटिल बैकग्राउंड दैट आई हैव ट्राई टू गिव यू एन आइडिया अबाउट। देन द सोवियत गवर्नमेंट इनिशियली इट अटेम्प्टेड टू बैन शोइंग ऑफ अमेरिकन इन यूरोपियन फिल्म बिकॉज दे वर कंसर्न्ड अबाउट द पब्लिक बींग एक्सपोज टू द वैल्यूज ऑफ कैपिटलिस्ट सोसाइटीज। तो वहाँ पे अमेरिकन इन यूरोपियन फिल्म को बैन कर दिया गवर्नमेंट ने,
क्योंकि उन्हें इस बात का डर था कि जो रशिया के लोग हैं दे विल बी एक्सपोज टू दी कैपिटलिस्ट सोसाइटीज. तो इन द सोवियत यूनियन द लैक ऑफ फिल्म स्टॉक, फिल्म्स की कमी हो गई, फिल्म कैमरास की कमी हो गई, एंड इट रिजल्टेड इन सर्टेन ग्रुप्स ऑफ फिल्म मेकर्स वर्किंग ऑन री एडिटिंग एग्जिस्टिंग फिल्म. जैसा कि मैंने आपसे कहा कि वहाँ पे कुछ स्थिति इस तरह की बन गई कि लोगों को लगा कि हम अगर फिल्म अपनी बनाएंगे तो आम जनता तक हमारा मैसेज पहुंच पाएगा. तो दे स्टार्टेड वर्किंग ऑन री एडिटिंग द एग्जिस्टिंग फिल्म्स विच वर ऑफन यूरोपियन और अमेरिकन फिल्म्स एंड सम ओल्ड रशियन न्यूज रील्स ऑल्सो टू मेक देम एप्ट फॉर द वैल्यू ऑफ द सोवियत स्टेट. एंड सम फिल्म मेकर्स एक्सपेरिमेंटेड विद क्रिएटिंग फिल्म्स फ्रॉम अ स्मॉल अमाउंट ऑफ नेगेटिव्स दैट वर अवेलेबल. सो दिस रिजल्टेड इन द बर्थ ऑफ सोवियत मोन्टाज सिनेमा. तो मोन्टाज क्या है, कलेक्ट करा अपने कुछ चीज़ों को, कुछ नेगेटिव्स को, एंड यू ट्राई टू अरेंज देम इन अ मीनिंगफुल ऑर्डर. सो दीज डायरेक्टर्स ट्राई टू डू दैट. देन यूज ऑफ मोन्टाज इन सोवियत फिल्म्स हैज़ इट्स रूट इन आर्ट फॉर्म सच एज पेंटिंग, लिटरेचर एंड म्यूजिक फ्रॉम प्री रिवोल्यूशनरी रशिया. Now, when we talk about the montage, there is this very interesting thing that I found in the book, जिसका नाम मैं आपको वीडियो के एंड में बताने वाली हूँ. एंड इट सेज द कुलिशॉव इफेक्ट एंड इट्स कॉन्सिक्वेंसेज. सो यहाँ पे इनका कहना है कि दी मोन्टाज इज अ टेक्निक विच इज बेस्ड ऑन दी थ्योरी दैट वेन टू पीसेज ऑफ फिल्म आर प्लेस साइड बाई साइड द ऑडियंस इमिजिएटली ड्रॉ द कंक्लूजन दैट दी टू शॉर्ट्स मस्ट बी डायरेक्टली रिलेटेड इन some way which I just now told you. In other words, the audience try to create meaning by combining the two separate images. The experimentation along these lines by Lev Kuleshov, a young Soviet filmmaker, culminated in what became known as the Kuleshov effect. So he was the one who kind of generated this effect, और उनके नाम से ये famous हुआ. And this is something I wanted you to know because I think ये important है when we are talking about the montage. Now coming back to our notes, we'll see what different filmmakers proposed. Eisenstein believed that maximum impact could be achieved if shots in a scene were in conflict, and he proposed that the view He proposed the view that when two shots are combined, a completely new meaning is formed. तो ये different different directors हैं, filmmakers हैं, and they all proposed a different meaning of montage. So Eisenstein ने कहा कि अच्छा impact तब पड़ेगा जब दो shots किसी scene के conflict में होंगे. वहीं जो दूसरे filmmaker थे हमारे जेवलोद पुदोवकिन, ही वॉज ऑल्सो अ की फिल्म मेकर एंड ही अपोज दी थोरेटिकल आइडियाज ऑफ एजेंस्टीन. एंड ही सेड दैट इवन दो दे बोथ यूज द इनोवेटिव आइडिया ऑफ मोन्टाज, ही अपोज द थोरेटिकल आइडियाज ऑफ एजेंस्टीन. ही बिलीव दैट शॉर्ट्स कुड बी लिंक टू ब्रिक्स इन द सी सेंस दैट दे कुड बी यूज एज बिल्डिंग ब्लॉक्स टू कंस्ट्रक्ट अ सीन. Then this montage technique, friends, was not just confined to fiction filmmaking, but it was used by Soviet documentary filmmakers like Ziga Vartov and Esfir Shub in 1920s, and their main movie was The Man with the Movie Camera. It was released in 1927. It is a well-known example. So again, you can mention this in your notes. Then there are different types of film montage. The intellectual montage, which is also called as dialectical montage of discontinuity editing. And in this type of editing, shots are placed together to emphasize their difference. Basically, they are in collision with each other. Then we have linkage editing, which is also known as constructive editing. तो यू कैन बी आस्ड दिस क्वेश्चन स्टार्टिंग में, जो थोड़ा इजी सेक्शन होता है उसमें यू कैन बी आस्ड
यू कैन बी गिवन द डेफिनेशन एंड यू कैन बी आस्क्ड कि किसकी डेफिनेशन है. ऑप्शंस आपको हो सकते हैं. सो यू मस्ट गो थ्रू दीज डेफिनेशंस. डिफरेंट टाइप्स ऑफ फिल्म मॉन्टाज डेफिनेशंस. देन यू हैव हॉलीवुड मॉन्टाज विच इज़ मोस्टली यूज टू शो अ क्विक succession of events over a period of time. Then you have fast cutting. In this, editing is used mainly to build suspense or tension. Then there are certain salient features of montage cinema. Other than editing, this type of cinema follows a certain pattern. Like events in the narratives are not motivated by individuals. Individual heroes are replaced by a mass of people. For example, in Eisenstein's Strike, October and Battleship Potemkin, जो individual है, individualistic approach नहीं थी, कोई ऐसा particular hero नहीं था, but they were all replaced by masses. The only characters that are individuated are those who have power and wealth. कुछ movies were exception. जिन characters के पास power and wealth होती थी, they were individualized. And there was more use of close-ups when compared to Hollywood cinema. Then the number of Soviet films also rely on high level of symbolism to achieve their aim. For example, in movie called Earth and another movie called Old and New, the tractor was a symbol of progress. So they use certain symbols to communicate their meaning. So this was another characteristic of montage cinema. So here we come to an end about Soviet montage cinema. In our next video, we'll be discussing about some other movement related to cinema. So agar aapko mera ye video pasand aaya ho, toh please do like it and share it among your friends and circle. And don't forget to subscribe the channel Gyan for Media for more updates and more videos related to the upcoming UGC NET examination. And yeah, the book that I was referring to in my video is An Introduction to Film Studies. It's got third edition. And I repeat, the name of the book is An Introduction to Film Studies, third edition. And this book is edited by Jill Nems. I referred this book to make this video. In case if you also want to go through this book, you can go to some library or maybe your institution's library, because I'm not sure ki iska PDF available hai ya nahi. In case if you don't find this book, the hard copy or the PDF, you can go through any book related to cinema, and it will have the cinema movements there. So all the best for the exam.